अस्सलाम वालेकुम। आपके इस चैनल TGS द गेमिंग स्टोर पे वंस अगेन आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो वी आर हैप्पी टू अनाउंस कि आज हम आपके लिए लाए हैं वंस अगेन हमेशा की तरह एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो जो कि होने वाली है एक कंप्लीट गेमिंग PC बिल्ड की। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिन कंपोनेंट्स के साथ हम ये बिल्ड करने जा रहे हैं इनका पहले आपको शॉर्ट ओवरव्यू हर कंपोनेंट का दिया जाएगा और उसके बाद हर जो कंप्लीट प्रोसेस है ये बिल्ड का उसके अंदर आपको जो है वो अपने साथ रखा जाएगा और आपको कंप्लीट प्रोसेस जो है वो दिखाया जाएगा। तो आपको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ये बता दें, तो अगर आप चाहें तो आप भी द गेमिंग स्टोर से इस किस्म का PC कस्टम बिल्ड PC जो है वो हासिल कर सकते हैं और हम जो है वो उसकी भी वीडियो अपलोड इसी तरह करेंगे। और आपको ये बता दें कि ये PC बिल्ड जो है वो ये हमारे एक मोहतरम दोस्त हमज़ा की जानिब से उनकी बिहाफ पे तैयार की जा रही है जो कि पेशावर से बिलोंग करते हैं। तो बढ़ते हैं इन कंपोनेंट्स के ओवरव्यू की जानिब। तो बताते हैं आपको कुछ कंपोनेंट डिटेल्स रफली। तो सामने जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस गेमिंग PC बिल्ड के लिए हम जो केस इस्तेमाल करने वाले हैं वो फर्स्ट प्लेयर ब्लेंड की जानिब से स्टीमपंक SP8 केस जो है वो इंशाल्लाह इसके अंदर यूज़ किया जाएगा, जिसकी लुक आप जो है वो सामने देख सकते हैं। और आपको ये भी बताते चलें कि इस गेमिंग PC केस की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो है वो कंप्लीट डिटेल में हमारे चैनल पे मौजूद है, जो कि अलग से एक वीडियो की शक्ल में आप चाहें तो देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम अपने इस PC बिल्ड में जो रैम यूज़ करने जा रहे हैं वो इन टोटल 32 GB ऑफ रैम जो है वो हम इसमें यूज़ करेंगे। कॉर्सेयर ब्रांड की जानिब से वेंजेंस RGB Pro 3600 मेगाहर्ट्ज़ के साथ ये रैम है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और 8x2 स्टिक्स हैं, मीन टोटल 16 GB ऑफ मेमोरी है और 16 GB ऑफ मेमोरी जो है वो हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। इन टोटल इट इज़ 32 GB ऑफ रैम। और जैसे आप जानते ही हैं कि रैम जो है वो कॉर्सेयर वेंजेंस की एक इंतहाई ज़्यादा एफिशिएंट और मोस्ट डिमांडिंग रैम है। उसके साथ हमारा जो नेक्स्ट कंपोनेंट वो है NVMe, जो कि सैमसंग ब्रांड की जानिब से 970 EVO प्लस NVMe जो है वो इसमें यूज़ की जाएगी और ये 500 GB की कैपेसिटी के साथ है। और आपको मज़ीद बताते चलें कि इसकी डाटा रीड स्पीड जो है वो 3500 Mbps एंड राइट स्पीड जो है वो 3200 Mbps है। तो ये आप देख सकते हैं NVMe 970 EVO प्लस। नेक्स्ट कंपोनेंट जो आप देख रहे हैं इसमें ये आईगो के डार्क फ्लैश के DR12 जो कि डबल रिंगर फ़ैन है। और आपको ये बताते चलें कि इनकी भी कंप्लीट अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो है वो हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है। और ये फ़ैन का एक सेट होता है 3 in 1, जिसमें एक कंट्रोलर हब और एक रिमोट भी शामिल है। तो ये इस गेमिंग केस के अंदर हम इंशाल्लाह इंस्टॉल करने वाले हैं। और इस जानिब जो है ये आप देख सकते हैं Seagate SATA जो कि 7200 RPM के साथ है और 128 MB इसकी कैश मेमोरी है। Seagate Constellation ES3 इसका मॉडल है एंड इट इज़ डिज़ाइन टू रन अराउंड द क्लॉक। इसका मतलब ये है कि अगर 24 घंटे भी सिस्टम को पावर अप किया जाता है तो इसकी परफॉर्मेंस जो है वो बिल्कुल डाउन नहीं होने वाली। और इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो 4 TB है, यानी 4 TB की ड्राइव है ये सैमसंग की NVMe और साथ ही Seagate की Constellation ES3 हार्ड ड्राइव। नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा है और हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट जो है वो रेड ड्रैगन की जानिब से ये 600 वाट की 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड फुल रेंज एक्टिव PFC मीन पावर फैक्टर करेक्शन के साथ ये फुल रेंज जो है वो पावर सप्लाई मौजूद है। और एक्टिव पावर करेक्शन फैक्टर जो है ये वोल्टेज के कम या ज़्यादा होने की सूरत में काफ़ी ज़्यादा जो है वो सस्टेन कर सकता है। तो ये है जी हमारे पास रेड ड्रैगन की 80+ ब्रॉन्ज 600 वाट फुल रेंज APFC के साथ नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा। तो नेक्स्ट कंपोनेंट जो है वो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ASUS ब्रांड की जानिब से टफ़ गेमिंग मदरबोर्ड X570+ वाईफाई मॉड्यूल है ये। और आउट ऑफ द बॉक्स ये Ryzen 5000 सीरीज़ रेडी है। मोरओवर आपको ये भी बताते चलें कि इस बिल्ड के अंदर हम Ryzen 5 5600X प्रोसेसर जो है वो यूज़ करेंगे, जो कि ड्यूरिंग द बिल्ड आपको दिखाया जाएगा जब कंपोनेंट्स को असेंबल कर रहे होंगे हम, ताकि आप जो है वो वीडियो कंप्लीट देखते रहें और जितना कुछ हो सके आप इसमें से सीख सकें। और आपको ये चीज़ भी बताते चलें कि अगर आप इस मदरबोर्ड की कंप्लीट अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू देखना चाहते हैं तो वो भी हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, जो कि आप डेडिकेटेड वीडियो की शक्ल में देख सकते हैं।
तो इसके जस्ट नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा है, ये है जी हमारा फर्स्ट प्लेयर ब्रांड की जानिब से थंडरस्टॉर्म TS240 लिक्विड कूलर, जो कि हम इस बिल्ड के अंदर इंशाल्लाह यूज़ करेंगे। तो ये हैं वो ऑल ओवरऑल कंपोनेंट्स जिनके साथ ये बिल्ड जो है वो तैयार होगी। तो बढ़ते हैं, इस बिल्ड को तैयार करना शुरू करते हैं। तो बढ़ते हैं जी फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अपने इस ASUS TUF Gaming X570 प्लस वाईफाई मदरबोर्ड की जानिब, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको एक शॉर्ट सा इंट्रो जो है वो इसका दे देते हैं। इस जानिब ये फुल ATX साइज़ के अंदर एंटी स्टैटिक बैग में हमारे पास X570 प्लस ASUS TUF मौजूद है वाईफाई। ये जो है वो इसके साथ इसका बैक आईओ पैनल है, और इस जानिब जो है ये इसका वाईफाई एंटीना है, जो कि शार्क फिन टाइप एंटीना है। और चूँकि वाईफाई मॉडल है तो इस वजह से इसमें ये भी मौजूद है। इसके साथ साथ बॉक्स के अंदर से ये दो जो है वो SATA केबल्स निकली हैं, और उसके साथ साथ M.2 स्क्रू यहाँ पे दो मौजूद हैं, और दो ही स्टैंड ऑफ जो है वो इसके साथ मौजूद है। ये ASUS TUF सीरीज़ की DVD है। कुछ उनकी तरफ से ये स्टिकर्स हैं। ये ASUS TUF का मल्टीलिंगुअल बुकलेट है, जो कि डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर है। एक जो है वो इसके अंदर से ये सर्टिफिकेट ऑफ रिलायबिलिटी मिला है हमें, जो कि सिंस ASUS इज़ श्योर ऑफ द क्वालिटी ऑफ देयर प्रोडक्ट्स, वो हमें दे रहा है। कुछ इसके साथ जो है वो ये एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का TUF Gaming X570 प्लस वाईफाई का यूज़र गाइड, जिसको आप कोई कन्फर्मेशन गाइड, यूज़र मैनुअल, यूज़र गाइड, वट एवर यू वांट टू से आप कह सकते हैं इसको। और इसके अंदर तमाम जो है वो इसकी कंप्लीट डिटेल मौजूद है। ये जी शॉर्ट सा ओवरव्यू। तो बढ़ते हैं अपनी बिल्ड की जानिब। तो ये है जी हमारे पास TUF Gaming X570 प्लस वाईफाई, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने इस मदरबोर्ड को ड्यूरिंग द PC बिल्ड प्रोसेस इसी एंटी स्टैटिक बैग के ऊपर ही रखना है, ताकि किसी किस्म का कोई चार्ज डिपोजिशन जो है या इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज ना हो जाए। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे NVMe। तो ये है जी 970 EVO प्लस। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सील्ड है। इसको हम जो है वो कट कर लेते हैं सील को, और ये हमारे पास 970 EVO प्लस है। तो जैसे कि आप ये यहाँ पे PCI Gen 4 भी ये सपोर्ट करता है, तो इससे M.2 शील्ड को उतार लेंगे और इसके अंदर हम फिट करेंगे PCI NVMe, जो आपको अभी दिखाई। तो इस शील्ड को हमने अनलॉक कर लिया, इसको साइड पर रखेंगे, और ये है जी हमारे पास 970 EVO प्लस, जिसको हम इसकी M.2 सॉकेट के अंदर यहाँ पे प्लेस करेंगे। एंड यू नीड टू एंश्योर कि ये इसका जो स्टैंड ऑफ है इट शुड बी एट इट्स प्रॉपर पोजीशन। यहाँ पे आपने देखा कि ये जो है वो प्रॉपरली अपनी जगह पे फिट हो गई है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस M.2 स्क्रू की मदद से हमने इसको प्रॉपरली इंस्टॉल कर लिया है, बहुत केयरफुली। कहीं भी कोई बहुत ज़्यादा फोर्स लगाने की आपको ज़रूरत नहीं होती। और अब आपको ये दिखा दें कि इसके नीचे की जानिब ये जो इंसुलेशन है इसको रिमूव करेंगे, सो दैट ये प्रॉपरली अपनी जगह पे लॉक हो जाए। और इसको हम, ये एक हीट सिंक के तौर पे काम करेगा, और इसको अब हम इसकी NVMe के ऊपर स्क्रू टाइट कर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस शील्ड के नीचे हमने 970 EVO प्लस को जो है वो फिक्स कर दिया है, स्क्रू टाइट कर दिया है। और ये एक स्टैंड ऑफ एंड एक M.2 स्क्रू प्लस ये केसिंग और साथ ये पैकेट, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो हमारे भाई को रिटर्न की जाएगी। और हमारी कोशिश होती है कि कोई भी गेमिंग PC बिल्ड अगर हमारे पास हो रही है तो इंक्लूडिंग द शॉपर, स्ट्रैपर, स्क्रूज, ईच एंड एवरीथिंग हम जो है वो कस्टमर को रिटर्न करते हैं। तो ये हो चुकी है जी इंस्टॉल। अब बढ़ते हैं, इसकी रैम्स इंस्टॉल करते हैं और इसको पैक कर देते हैं ताकि ये वापस अपने ओनर तक पहुंच सके। ये है जी वो रैम जो 3600 मेगाहर्ट्ज़ कॉर्सर वेंजेंस RGB प्रो आपको शुरू में दिखाई गई थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बस स्पीड जो है वो इसकी 3600 मेगाहर्ट्ज़ है।
एंड इट सील्ड फ्रॉम बोथ साइड्स। यहाँ से भी आप देख सकते हैं एंड यहाँ से भी। तो चलिए इसको कट करते हैं और मदरबोर्ड के अंदर इन रैम्स को जो है वो इंस्टॉल करते हैं। तो इसको सील कट कर लेते हैं और अंदर से बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही डिसेंट, ज़बरदस्त किस्म की कॉर्सेर वेंजेंस RGB प्रो। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये जो है वो RGB एरिया है इसका, जो कि इंतहाई खूबसूरत इफ़ेक्ट पैदा करता है। मोर ओवर ये 3600 मेगाहर्ट्ज़ के साथ इंतहाई ज़बरदस्त रैम्स हैं, जो कि मोस्ट डिमांडिंग है और गेमिंग PCs के अंदर ये ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती हैं। चलिए इनको इंस्टॉल करता देंगे। ये जो 16 GB की एक किट हमने खोली है, उसके अंदर से ये छोटी सी बुकीलेटी भी बरामद हुई। खोलते हैं जी इन रैम्स को। कोशिश करनी है कि आपने कहीं भी रैम के किसी कॉन्टैक्ट पॉइंट के ऊपर इसको टच नहीं करना। एक इंतहाई एलिगेंट लुक के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वेंजेंस की कॉर्सेर की ब्रांडिंग की गई है और इसमें RGB जो है वो यहाँ पे लोगो है और दूसरी जानिब ये है जी लुक फ्रॉम द सेकंड साइड। और ये जो है वो टोटल चूँकि 4 रैम्स है हमारे पास 8x4 स्टिक्स, तो इनको जो है वो चारों साइड से अनलॉक कर लेंगे। तो फर्स्ट रैम को हमने प्रॉपरली पोजीशन कर लिया है। यहाँ पे आपने क्लिक साउंड जो कि 2 दफ़ा आई है सुनी होगी, इसका मतलब यह है कि ये प्रॉपरली लॉक हो गई है। तो चलते हैं इसी तरह ये सेकंड रैम को बहुत केयरफुली जो है वो इंस्टॉल करते हैं इसके अंदर। तो ये जा रही है जी सेकंड रैम। यहाँ पे वंस अगेन आपको 2 दफ़ा क्लिक साउंड आई होगी जी सेकंड पेयर ऑफ रैम्स, क्योंकि टोटल जो है वो इसके अंदर 32 GB ऑफ मेमोरी जो है वो इंस्टॉल होगी। तो 4 स्टिक्स जो है वो 8 GB की इसमें लगेंगी। तो चलिए अब इन रिमेनिंग जो है ये 16 GB ऑफ मेमोरी को फर्दर मज़ीद इसमें इंस्टॉल करते हैं। दीज आर 2 रैम्स अगेन। तो ये जा रही है जी थर्ड रैम। जैसे कि आपने 2 दफ़ा फिर क्लिक साउंड नोटिस की होगी। एंड दिस वन इज़ द फोर्थ। तो ये गई फोर्थ रैम। तो ये हो चुकी है जी 4 रैम्स हमारी 1/3 कन्फिग्रेशन में है, 2 जो है वो 2/4 में है और इन टोटल जो है वो 32 GB ऑफ मेमोरी जो है वो इंस्टॉल हो चुकी है। अब बढ़ते हैं अपनी केसिंग की जानिब, जिसको हम जो है वो खोलते हैं और उसका आपको ओवरव्यू दिखाते हैं। प्रोसेसर जो है वो थोड़ी देर बाद फिट किया जाएगा, जो आपके साथ शेयर किया जाएगा। और इसके साथ ही हम केसिंग को खोलते हैं, उसकी वायरिंग को अनलॉक करते हैं और मज़ीद आपको दिखाते हैं कि ये मदरबोर्ड उसके अंदर किस तरह से फिक्स हो। तो ये जो बॉक्सेस हैं इनको वापस पैक करके हमारे कस्टमर तक भिजवा दिया जाएगा। इनको हम साइड पे करते हैं और तमाम जो एसेसरीज़ जो कि इस्तेमाल कंपोनेंट को करने के बाद जो भी बचेंगी वो उनको वापस भेजी जाएंगी। तो केसिंग जो है स्टीमपंक SP8 फर्स्ट प्लेयर गेमिंग केस, इसको हमने बॉक्स से बाहर निकाल लिया। अब इसको खोलते हैं और इसकी वायरिंग को खोलते हैं और इसके साथ इसके अंदर जो फ़ैन्स आपको दिखाए गए थे, ये फ़ैन, ये 3-in-1 फ़ैन का सेट जो है ये इसके अंदर इंस्टॉल करते हैं। तो ये है हमारे पास स्टीमपंक SP8 फर्स्ट प्लेयर की 50% व्यू पैनल्स के साथ, जो कि दूसरी जानिब से भी आपको दिखा देते हैं। और अगर आप इस केसिंग की कंप्लीट अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे इसी चैनल पे मौजूद है, जो कि आप देख सकते हैं। तो इस जानिब आप देख सकते हैं कि जो ग्लास है वो साइड पे और फ्रंट पे दोनों जानिब मौजूद है। इस ग्लास को खोल लेंगे तो फ्रंट और साइड ग्लास पैनल को रिमूव करने के बाद ये है इस केसिंग की लुक, जो कि 50% व्यू पैनल इसी वजह से कहा गया है। ये जो है वो इसके पीछे ARGB स्ट्रिप मौजूद है। और अब हम इसमें इंस्टॉल करते हैं वो फ़ैन जो आपको दिखाए गए हैं और मदरबोर्ड को फिक्स करते हैं इसके अंदर और फिर आपको नेक्स्ट स्टेप्स की जानिब ले चलते हैं। तो सामने आप देख सकते हैं कि जो iGo DR12 का 3-in-1 का एक सेट था उसको हमने इंस्टॉल कर लिया अपने सिस्टम के अंदर। और इस जानिब जो है इसका रिमोट और साथ कंट्रोलर हब जो है वो मौजूद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक एग्जॉस्ट फ़ैन जो है वो भी इसके अंदर इंस्टॉल कर लिया गया है। 3 फ़ैन जो है वो इसके फ्लोर में इंस्टॉल कर लिए गए हैं। ये हमारे पास इसकी
आईगो के फैंस की कंट्रोलर हब है जो कि आप देख सकते हैं, और ये मैग्नेटिक है। यहाँ पे मैग्नेट्स के साथ इसको इजीली सिस्टम की बॉडी के साथ कहीं भी जहाँ भी सूटेबल हो अटैच किया जा सकता है। और इस जानिब जो है ये रिमोट है जो कि अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ। तो बढ़ते हैं आगे। अब हम इसमें पावर सप्लाई और लिक्विड कूलर इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने 3 फ़ैन ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिए थे। 2 जो है वो हमने इस साइड पे किए हैं बिकॉज़ यहाँ पे 3 हो सकते थे, लेकिन हमने ख़ुद ही इंटेंशनली यहाँ पे 2 फ़ैन इंस्टॉल किए हैं। एक जो है वो एग्जॉस्ट फ़ैन है जो कि एग्ज़िट पे लगा हुआ है। और अब हम इसके अपर पोर्शन के अंदर लिक्विड कूलर इंस्टॉल करेंगे, मदरबोर्ड इंस्टॉल करेंगे प्लस और पावर सप्लाई। तो पहले बढ़ते हैं पावर सप्लाई की जानिब। पावर सप्लाई इंस्टॉल करते हैं। तो अब जो है वो हम इसके अंदर ये मदरबोर्ड जो हमने पहले से प्रिपेयर करके रखा है ये इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। और वी नीड टू इंश्योर कि ऑल द स्टैंड ऑफ्स आर एट देयर प्रॉपर पोजीशंस। तो चलिए मदरबोर्ड को इंस्टॉल करते हैं और फिर आपको आगे दिखाते हैं। तो ये है हमारे पास इसका आईओ पैनल, जिसको खोल लेते हैं और ये हम इंस्टॉल करेंगे इसकी आईओ शील्ड पे। जैसे कि आप सामने देख सकते हैं कि मदरबोर्ड जो है उसको हमने स्टैंड ऑफ्स को प्रॉपरली 2 दफ़ा चेक करने के बाद प्लेस कर दिया है। इसके अंदर आप रैम्स देख सकते हैं, फैंस देख सकते हैं। तो अब तक हमारा सिस्टम जो है इट हैज़ स्टार्टेड टू टेक इट्स प्रॉपर शेप, बट स्टिल मैनी माइल्स टू गो। तो यहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट 50% काम जो है वो मुकम्मल हो गया है। अब हम बढ़ते हैं पावर सप्लाई की जानिब और पावर सप्लाई इंस्टॉल करते हैं इसके अंदर और आपको दिखा दें। पावर सप्लाई अनबॉक्स करते हैं। तो ये है हमारे पास रेड ड्रैगन की RGPS 600W, जिसको हम जो है वो अब करेंगे अनबॉक्स। बहुत अच्छी पैकिंग के अंदर जो है, स्ट्रॉन्ग पैकिंग के अंदर ये हमें प्रोवाइड की गई है। तो चलते हैं इसको यहाँ से सील को कट करते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने इसको सील को कट कर लिया और ये है हमारे पास रेड ड्रैगन की पावर सप्लाई 600 वाट। और आपको बताते चलें कि इस पावर सप्लाई की डेडिकेटेड अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो है वो भी हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है एक डेडिकेटेड वीडियो की शक्ल में, और अगर आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। तो इसके कुछ हाइलाइटेड कंपोनेंट्स जो है वो आपको दिखाते चलें। रेड ड्रैगन का स्टिकर, रेड ड्रैगन RGPS 600W की बुकलेट, यहाँ पे पावर केबल और इसके साथ साथ कुछ केबल टाइज प्लस स्क्रूज। और इस पावर सप्लाई की सबसे खूबसूरत और अच्छी बात यह है कि इसकी जो केबल्स हैं दे लुक लाइक द मॉड्यूलर पावर सप्लाई। टोटली ब्लैक में हैं, इंतहाई खूबसूरत और डिसेंट लगती हैं और केबल मैनेजमेंट में बहुत अच्छी तरह से मैनेज होती हैं। मोर ओवर इनके अंदर नीली पीली वायरिंग और अजीब सी वो फील नहीं होती, बल्कि बहुत ही डिसेंट लुक जो है वो आती है। तो ये आप देख सकते हैं इसका बंडल, और ये है हमारे पास पावर सप्लाई, जिसको यहाँ से वंस अगेन हमें कट करना पड़ेगा। तो ये देख सकते हैं आप RGPS 600W। तो ये है जी हमारे पास वो पावर सप्लाई जिसको आज हम इस सिस्टम के अंदर इंशाल्लाह फिक्स करेंगे। इसकी वायरिंग को ओपन कर लेते हैं। तो ये है जी इसके अंदर डिफरेंट कनेक्टर्स, जिसके बारे में ब्रीफली आपको बता दें कि ये ATX कनेक्टर है, कुछ मोलेक्स भी इसमें मौजूद हैं। ये जो है वो 4+4 पिन के लिए PCI कनेक्टर होगा। कुछ जो है वो इसमें 6+2 पिन कन्फिग्रेशन में होंगे,
ये साटा कनेक्टर्स हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये है जी वो पावर सप्लाई जिसको हम इंड्यूस करने जा रहे हैं इस सिस्टम के अंदर। और इस जानिब जो है वो काफ़ी बड़े पावर फैन के साथ ये सप्लाई मौजूद है, जो कि सिस्टम की कूलिंग को एनहांस करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। तो इसको फिक्स करते हैं और फिर आपको तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक जंगल का माहौल क्रिएट होना शुरू हो गया। इट्स अ कंप्लीट मैस ऑफ वायर्स, और अभी तक इसके अंदर जो है वो ये केबल्स पावर सप्लाई मैनेज होगी। तो चलिए इसको फिक्स करते हैं और फिर इसके हालात आपको दिखाते हैं, और ये तमाम केबल्स जो है इनको प्रॉपरली मैनेज किया जाएगा। तो इस जानिब आप देख सकते हैं कि मदरबोर्ड, तमाम फैंस और मदरबोर्ड के तमाम कंपोनेंट्स एक्सेप्ट द प्रोसेसर वो इंस्टॉल किए जा चुके हैं। केबल मैनेजमेंट प्रॉपरली की जा चुकी है। सामने आप देख सकते हैं कि USB 3 ATX पावर कनेक्टर और CPU पावर जो यहाँ पे मौजूद है वो भी दी जा चुकी है। अब हम आपको दूसरी तरफ से पावर सप्लाई दिखाते हैं। तो इस जनाब आप देख सकते हैं कि ये फ्रंट पे पावर सप्लाई इंस्टॉल हो चुकी है, और इसके साथ साथ तमाम जो नेसेसरी कनेक्शंस हैं वो भी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। और ये जो एक मैस ऑफ वायर्स हमारे सामने है, कुछ कनेक्शंस जो है वो अभी बाकी है। तो चलिए उन कनेक्शंस को प्रोवाइड करते हैं और इसकी कंप्लीट सेटिंग जो है वो मोर देन वंस चेक करते हैं। इसमें हार्ड ड्राइव इंस्टॉल करते हैं और नेक्स्ट स्टेप में इंशाल्लाह प्रोसेसर एंड देन लिक्विड कूलर जो है वो इंस्टॉल करेंगे। तो बढ़ते हैं जी इसके रिमेनिंग कनेक्शंस को सेटअप करने की तरफ, और मोर ओवर किसी हद तक कुछ पावर केबल मैनेजमेंट के डाटा केबल्स ईच एंड एवरीथिंग, और ये वायरिंग जो है इसकी केबल मैनेजमेंट की तरफ भी चलते हैं। तो ये है हमारे पास फर्स्ट प्लेयर ब्रांड की जानिब से थंडरस्टॉर्म TS240 लिक्विड कूलर, जो कि इंशाल्लाह अभी हम इसमें इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं, इसके कुछ कंपोनेंट्स का रफ़ ओवरव्यू आपको जल्दी से दे देते हैं। एज यू कैन सी फर्स्ट प्लेयर की ब्रांडिंग के साथ थंडरस्टॉर्म TS240, और ये हैं जी इसके कंपोनेंट्स, जिसमें ये कुछ तमाम रिक्वायर्ड ब्रैकेट्स हैं। और यहाँ पे आप थंडरस्टॉर्म फर्स्ट प्लेयर के प्रोप्राइटरी फ़ैन देख सकते हैं। 240L है तो 2 फ़ैन इसमें यूज़ होंगे। और इस जानिब मिल जाती है हमें ये ARGB कंट्रोलर हब, कुछ एक्स्ट्रा केबल्स। तो अगर आप इस लिक्विड कूलर की डेडिकेटेड वीडियो देखना चाहते हैं, अनबॉक्सिंग एंड डिटेल्ड कंप्लीट रिव्यू की, तो वो भी हमारे चैनल पे अपलोडेड है, जो कि आप देख सकते हैं। तो ये है हमारे पास ARGB कंट्रोलर हब एंड इट्स द बुकलेट हियर। और ये है जी थंडरस्टॉर्म लिक्विड कूलर, और यहाँ पे एक बहुत ही खूबसूरत एम्बॉस्ड टैग जो है वो मौजूद है, फर्स्ट प्लेयर थंडरस्टॉर्म 240 जिस पे लिखा गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसका रेडिएटर है, और इस जानिब जो है इसकी पंप मोटर है, ये आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर जो है वो लेमिनेशन अभी तक बरकरार है डेफिनेटली दोनों साइडों पे, यहाँ भी और इसकी बैक साइड पे भी। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। तो जैसे कि आप सामने देख सकते हैं कि फ़ैन्स जो है वो लिक्विड कूलर के इंस्टॉल कर लिए गए। अब इस कूलर को जो है वो इसकी प्रॉपर हाउसिंग जो कि स्पेस यहाँ पे प्रोवाइडेड है उसके अंदर फिक्स करते हैं। और इस जानिब जो है वो अब इसकी मोटर देख सकते हैं, इसके तमाम नट बोल्ट एसेसरीज़ ईच एंड एवरीथिंग दैट्स राइट देयर, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अब बढ़ते हैं इसको इसकी प्रॉपर प्लेस पे फिक्स करने की जानिब, और उसके बाद आपको दिखाते हैं। आपके साथ मज़ीद शेयर करते चलें कि यहाँ पे इसकी ब्रैकेट्स जो है वो इंस्टॉल की कर ली गई हैं, जो कि आपको सामने दिखाते हैं कि राइज़न का प्रोसेसर जहाँ पे इंस्टॉल होगा, सामने आप देख सकते हैं इसकी जो डिफ़ॉल्ट ब्रैकेट्स हैं इसको रिमूव कर दिया जाएगा, और उसकी जगह जो है ये ब्रैकेट्स जो कूलर मोटर के साथ इंस्टॉल की गई हैं ये मदरबोर्ड के अंदर फ़िक्स होंगी। इस जानिब से भी आप देख सकते हैं, इट्स जस्ट लाइक अ मिरर। तो बढ़ते हैं आगे, और राइज़न की जो डिफ़ॉल्ट ब्रैकेट्स मदरबोर्ड के अंदर हैं इनको हम उतार लेंगे, और इसकी जगह जो है वो इस CPU कूलर को सेट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास मौजूद है
Ryzen 5 5600X आप क्लियरली अब देख पा रहे होंगे। तो इसको जो है वो अपने मदरबोर्ड के अंदर इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले ये जो सामने लैच देख रहे हैं आप, इसको इंतहाई एहतियात से ऊपर उठा लेंगे और साथ ही प्रोसेसर को बहुत केयरफुली आपने खोलना है, क्योंकि अगर ये ड्यूरिंग ओपनिंग दिस कवरिंग ये गिर जाता है तो इसकी पिन टेढ़ी हो सकती है और ये प्रोसेसर मुकम्मल तौर पे डैमेज हो सकता है। सो यू हैव टू बी एक्सट्रीमली। और आपको मज़ीद बताते चलें कि आपने इस प्रोसेसर की अंडर साइड को हरगिज़ टच नहीं करना और बहुत एहतियात से इसके ऊपर रख देना है। नाउ यू कैन सी विदाउट एनी फोर्स, विदाउट एनी एफर्ट, जैसे ही ये अपने सॉकेट को खुद ब खुद पकड़ लेगा, जैसे ही इसकी पिन्स जो हैं वो अलाइन हो जाएंगी एंड वंस यू आर 100% श्योर इट्स प्रॉपरली लॉक्ड, तो आप इस लैच को जो है वो वंस अगेन वहीं पे फिक्स कर देंगे। एंड नाउ आवर प्रोसेसर इज़ इंस्टॉल्ड। अब इसकी ब्रैकेट्स जो है, ये डिफ़ॉल्ट ब्रैकेट आप ये जो सामने देख रहे हैं इनको उतारेंगे और इसकी जगह पे ये जो कूलर के अंदर, मोटर के अंदर ये ब्रैकेट्स फिट की गई थी, इनको जो है वो फिक्स करते हैं इस पम्प मोटर को। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अल्दो इट्स ए ब्रांड न्यू बॉक्स पुल्ड प्रोसेसर, लेकिन इसके बावजूद एक सॉफ्ट टिश्यू पेपर से इंतहाई केयरफुली इसकी जो टॉप सरफेस है उसको दोबारा क्लीन करेंगे ताकि यानी फिंगरप्रिंट स्मज जो है वो इस पर ना रहे। मोरोवर अब इस पर थर्मल पेस्ट इंस्टॉल करते हैं और पंप मोटर को फिक्स करते हैं। यू कैन सी कि कुछ नज़र ना आने वाली थोड़ी थोड़ी डर्ट टाइप मटेरियल जो है वो टिश्यू पेपर के ऊपर इकट्ठा हुआ है एंड दैट वाज रिक्वायर्ड। तो अब बढ़ते हैं, थर्मल पेस्ट अप्लाई करते हैं और इसको पंप को फिट करते हैं। जैसे कि आप सामने देख सकते हैं कि इसको अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली पंप मोटर को इंस्टॉल कर लिया गया और इसके साथ साथ यहाँ पे ये लेमिनेशन है इसको अभी नहीं उतारा गया, इसको पावर ऑन टेस्ट के दौरान उतारा जाएगा इंशाल्लाह। और अब हम चलते हैं और इसके अंदर ग्राफिक्स कार्ड फिट करते हैं, कुछ केबल मैनेजमेंट करते हैं और कुछ जो मदरबोर्ड के साथ इसके हेडर्स के कनेक्शंस बाकी हैं उनको परफॉर्म करते हैं। तो चलिए लेट्स गो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ईच एंड एवरीथिंग इज़ फिक्स नाउ और सिस्टम जो है उसको टेस्टिंग टेबल पे हम ले आए हैं। एज़ यू कैन सी हियर, ये जो इसकी सील है ये अभी हमने ब्रेक में, वाओ ज़बरदस्त, जस्ट द ग्लास, यू कैन सी द ब्यूटी। तो अब हम करते हैं इसका पावर ऑन टेस्ट। इससे पहले आपको दिखा दें कि इसमें RTX 2060 सुपर ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल किया गया है, केबल मैनेजमेंट ऑलमोस्ट डन और इसके बैक एंड से आपको दिखा दें बैक पैनल की लुक। दिस इज़ हाउ इट लुक्स फ्रॉम बैक साइड। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तमाम कनेक्शंस अभी हम इसके साथ फिक्स करेंगे। ये ग्राफिक्स कार्ड है। तो चलिए बढ़ते हैं, इसकी केबलिंग करते हैं और उसके बाद इसको पावर अप करते हैं और जो भी मोमेंट ऑफ ट्रुथ होगा वो आपके साथ शेयर किया जाएगा। बिकॉज़ किसी किस्म की कैमरा एडिटिंग जो है वो नहीं की जाती, उसकी वजह यह है कि अगर हमारे पास कोई इशू आता है तो हम आपके साथ शेयर करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी PC द गेमिंग स्टोर पे तैयार होते हैं इनमें कभी किसी के अंदर कोई इशू नहीं आया। फ़र्स्ट क्लिक के ऊपर ही ये अपनी मैक्सिमम परफॉर्मेंस पे ही चले जाते हैं। और यहाँ ऊपर आप कूलर देख सकते हैं। तो चलिए इसको पावर ऑन करते हैं। तो दोस्तों वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई, हमने सोचा कि आपको बता दें कि PC के अंदर कस्टमर की डिमांड ये आई है कि ये एक 3 फैंस का एक सेट और फर्स्ट प्लेयर फायरबेस G1 इंस्टॉल किया जाए। तो पहले हम उसका करते हैं पावर टेस्ट, उसके बाद इंशाल्लाह इसके अंदर ये फैंस इंस्टॉल होंगे और उसके बाद आपको इसकी लुक दिखाएंगे और फिर जो है इसके तमाम ग्लास वगैरह फिट करके इसकी फ़ाइनल लुक दिखाई जाएगी। तो कहीं मत जाइएगा, वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई। तो चलते हैं अपने पावर टेस्ट की जानिब। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये LED और इस जानिब है हमारा सिस्टम। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। तो जैसे कि आप सामने देख सकते हैं कि
मदरबोर्ड के अंदर पावर आ चुकी है। तो मोमेंट ऑफ ट्रुथ इज़ हियर। चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओह सो नाइस, यू कैन सी, बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह। और इस जानिब आप देख सकते हैं कि सिस्टम का डिस्प्ले मौजूद है। फ्रंट पे जो है वो ARGB स्ट्रिप आप देख सकते हैं ये, और इस जानिब जो है ये सिस्टम की कंप्लीट लुक है। अल्हम्दुलिल्लाह आवर एफर्ट्स पेड बैक वेरी वेल। सामने आप पम्प मोटर देख सकते हैं, और ये हैं जी कॉर्सेर वेंजेंस RGB Pro 3600 मेगाहर्ट्ज़। सामने 2 फ़ैन आप देख सकते हैं, लेकिन इनको हम एज़ टोल्ड अर्लियर इनको हम उतारेंगे। थर्ड फ़ैन ये एग्जॉस्ट भी उतारेंगे, और इसकी जगह 3 फ़ैन जो है वो और इंस्टॉल करेंगे। अभी काफ़ी वीडियो का पोर्शन जो है वो बाकी है, एज़ यू कैन सी। तो चलते हैं इसके अंदर जो फ़ैन हमें कहा गया है वो फ़ैन्स इंस्टॉल करते हैं। इसके साथ इसके ग्लास इंस्टॉल करेंगे, और फिर इसकी फ़ाइनल लुक यू कैन सी कि अभी कुछ केबल मैनेजमेंट इधर बाकी है। तो ये करने के बाद ग्लास फिट करेंगे, और फिर इसकी फ़ाइनल लुक इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करते हैं। तो बढ़ते हैं जी फ़ैन इंस्टॉल करने की जानिब, जो आपको पहले दिखाएगी। इस तरफ है हमारे पास फायरबेस RGB G1 फर्स्ट प्लेयर ब्रांड की जानिब से। और आपको मज़ीद बताते चलें कि इनकी अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो है वो भी हमारे चैनल पे अपलोडेड है, जो एक डेडिकेटेड वीडियो की शक्ल में आप देख सकते हैं। ये है जी RGB फ़ैन किट एक और। तो इसको सिस्टम में इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये, तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने ये 3 फ़ैन जो है वो फायरबेस G1 फर्स्ट प्लेयर के भी इंस्टॉल कर लिए हैं। इस जानिब ये है सिस्टम की कंप्लीट लुक। तो चलिए इसके ग्लास फिट करते हैं, और उसके बाद फिर आपको इसकी फ़ाइनल लुक और परफॉर्मेंस दिखाते हैं। तो सामने आप देख सकते हैं 3 फर्स्ट प्लेयर के फ़ैन। 3 जो है वो यहाँ पे आइगो के DR12, और इंटेंशनली हमने इनको 3-3 के सेट की शक्ल में रखा है। जबकि सामने ये जो है वो कॉर्सेर वेंजेंस RGB Pro, साथ ही फर्स्ट प्लेयर का लिक्विड कूलर का पम्प मोटर, और इसके अंदर RGB ट्रांजिशन आप वाज़े तौर पे देख पा रहे होंगे। इस जानिब जो है दिस इज़ द एग्जॉस्ट फ़ैन अगेन RGB। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये सिस्टम जो है वो अपनी तमाम तर खूबसूरती के साथ बेस्ट परफॉर्मेंस इस वक्त हमें दे रहा है। तो चलिए इसके ग्लास फिट करते हैं, और ग्लास फिट करने के बाद आपको दिखाते हैं कि इसकी जो है वो क्या लुक निकल के हमारे सामने आती है। और यहाँ पे आप कूलर देख सकते हैं, कूलर फैंस, और सबसे ज़बरदस्त और इंतहाई खूबसूरत इफ़ेक्ट। हर फ़ैन अपनी अपनी जगह पे एक बेस्ट खूबसूरत इफ़ेक्ट जो है वो प्रोवाइड कर रहा है हमें। तो अल्हम्दुलिल्लाह आवर एफ़र्ट्स पेड बैक। इस जानिब आप डिस्प्ले देख सकते हैं, और ये है जी हमारा स्टीम पंक SP8 के साथ बहुत ही एक्सट्रीम कन्फिगरेशन के अंदर PC। कांग्रेचुलेशंस एंड मुबारकबाद पेश करते हैं अपने भाई मोहम्मद हमज़ा खालिद को, जिनका PC जो है द गेमिंग स्टोर पे अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से अपनी मैक्सिमम परफॉर्मेंस पे तैयार हो चुका है। तो अब इसके साथ ग्लास फिक्स करते हैं, और उसके बाद आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाते हैं। फ़िल्म अभी बाकी है दोस्त, जाना नहीं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने फ्रंट पे यहाँ पे ग्लास इंस्टॉल कर लिया। ये ARGB स्ट्रिप जो है वो भी दिखा देते हैं आपको। तो ये आप देख सकते हैं फर्स्ट प्लेयर ARGB स्ट्रिप। यहाँ से आप ग्लास पैनल के थ्रू देख रहे हैं, जो कि फ्रंट ग्लास है। इस जानिब जो है वो फायरबेस G1 फैंस हैं, और यहाँ पे इस जानिब हमने ग्लास इंस्टॉल नहीं किया, क्योंकि इसके अंदर हमने टेस्ट करने के लिए ये सामने RTX 2060 सुपर लगाया था। तो जो है वो कस्टमर का अपना कार्ड जो कि वो लेके आएंगे, तो वो इसमें इंशाल्लाह इंस्टॉल करेंगे। एंड यू कैन सी एवरीथिंग एट इट्स बेस्ट।
और अगर आप चाहें तो आप भी द गेमिंग स्टोर से इस तरह का सिस्टम हासिल कर सकते हैं, बिकॉज वी कैन अश्योर यू द ऑनेस्टी, हार्ड वर्क, डेडिकेशन एंड पैशन फॉर वर्क। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अपकमिंग अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज़ के लिए आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक्स फॉर योर टाइम, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।